इस टाइम पालक इतने सस्ते हैं कि मेरी अम्मी फ्रिज में पालक ही पालक ला के रखे हैं। अम्मी बोले फ्रिज में पालक है, एकदम टेस्टी से पकोड़े बना दो। मैंने बोली चलो बनाते हैं। फटाफट पालक, प्याज, धनिया, मिर्ची, जीरा, साबुत धनिया, बेसन, बॉईल किए हुए आलू, लेमन, नमक, चॉप किए हुए लहसुन डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसको डीप फ्राई कर लेंगे, एकदम सुनहरा कलर आने तक की पका लेंगे। देख सकते हैं हमारा पालक पकौड़ा बनके रेडी हो चुका है। एकदम टेस्टी, एकदम सिंपल रेसिपी है। एक बार आप लोग भी ज़रूर ट्राई